हे गाइस, आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि हम लोग चंद्रपुरा से जबलपुर स्टेशन की ओर जा रहे हैं। और ये जो स्टेशन आप लोग देख रहे हैं ये चंद्रपुरा स्टेशन है, ठीक है। और जो ट्रेन है उस ट्रेन का नाम है शक्तिपुंज एक्सप्रेस, जो कि शाम को जाती है, ठीक है, 7 बजे। तो मैं थोड़ा देर पहले ही अभी यहाँ पर आया हूँ, तो मैंने सोचा कि यहाँ पर आके आप लोग को थोड़ा बहुत बता दूँ इसके बारे में, ठीक है। तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक ज़रूर बने रहिए। दोस्तों, ये जो स्टेशन है जिसका नाम है गजरा बहरा। भारत में ऐसे बहुत से स्टेशन है जिसका नाम बहुत ही अजीबोगरीब से रखा गया है दोस्तों। तो इस स्टेशन का नाम है गजरा बहरा, ठीक है। तो इसी तरह से वीडियो में हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे जब तक हम लोग की लास्ट स्टॉप तक नहीं पहुँचेंगे। तो अगर ये वीडियो अच्छा तो वीडियो को लाइक, कमेंट से सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। और अभी तक आप लोग जितने भी वीडियो को देख रहे थे आप लोग अच्छा लगा होगा तो मुझे कमेंट कर जरूर बताइएगा दोस्तों।
तो गाइस अभी हम लोग भसंडी पहुंच चुके हैं और अभी 9 बज रहा है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ का नज़ारा बहुत ही शानदार है और जगह भी बहुत अच्छी है दोस्तों, बहुत ही अच्छा लोकेशन है। तो हम लोग यहाँ से अब गाड़ी आगे की ओर जाएगी। थोड़ा देर यहाँ पर गाड़ी रुकी हुई थी, अब ये गाड़ी आगे की ओर बढ़ रही है। तो आप लोग वीडियो में जरूर लास्ट तक बने रहिएगा। मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना I'm just your ghost if we're not undressed. Part of me wish that we never met, but you act like we never. I stay in the bathroom of your parents' house. Now you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them. There were feelings, and now you deny it. You're in love with reality, but you're not. ठंडी है तो बहुत ज़्यादा ठंड लगती है। इस तरह से सरकार को देखना चाहिए सबके बारे में, लोग किस तरह से अपनी जिंदगी किस तरह से काटते जा रहे हैं। तो नज़ारा शानदार है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन नज़ारा है। Sins that you can't confess. I'm just your ghost if we're not undressed. Part of me wish that we never met, but you act like we never. Got twisted in the bathroom of your parents' house. Now you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them. There were feelings, and now you deny it. You're in love. In my reality, find it hard to even picture it. 'Cause my reality ain't your reality, no. तो गाइस अभी हम लोग यहाँ पर ट्रेन रुक चुकी है, पता नहीं कौन सा जगह मालूम नहीं, लेकिन यहाँ पर ट्रेन जो रुकी हुई है। तो हम लोग यहाँ का थोड़ा बहुत व्यू देख लेते हैं।
तो गाइस ये देखिए मंकी का बच्चा, मंकी और मंकी बच्चा बहुत सारे ट्रेन के पास सामने में खड़ी है, ये लोग बैठी हुई है खाने के लिए। तो अभी गाड़ी यहाँ भी सिग्नल नहीं मिला तो गाड़ी यहाँ भी रुक चुकी है, कौन सा जंक्शन है पता नहीं। तो हम लोग थोड़ा बाहर की ओर से निकल के देखते हैं, देखिए। और ये मेरी तरफ आ रही है दोस्तों, देखिए अभी मेरी तरफ आ रही है। दोस्तों जैसा कि अभी आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं ट्रैक के दूसरे साइड, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर ये लोग काम कर रहे हैं। ये जो रूट जो बन रहा है दोस्तों, एक न्यू ट्रैक बन रहा है, क्योंकि हमारे मोदी सरकार जो है कि यहाँ पर इस रूट पर एक वंदे भारत करके एक्सप्रेस चलाने वाले हैं, जो कि बुलेट ट्रेन होगी, जो उनका एक मेगा प्रोजेक्ट है दोस्तों, पूरे ऑल ओवर इंडिया को जोड़ने की। इसीलिए आप लोगों ने वीडियो में जितना भी देखा सब जगह पर इसी तरह से कुछ ना कुछ दिख रहा था, मिट्टी का जो साइड में एक न्यू ट्रैक बन रहा था दोस्तों। देखिए दोस्तों हर जगह से यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा है ट्रैक है, और जैसे भी बड़ा बड़ा कंटेनर गाड़ी जो भी है। और ये एक ह्यूज, मुझे लग रहा है ये ह्यूज रिवर है दोस्तों, पता नहीं कौन सी नदी मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये बहुत ही बड़ी समुंदर है दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। और साइड में रेलवे का ट्रैक भी साइड में रखा हुआ है, और इस प्रोजेक्ट को पास करने के लिए, जैसा कि मैंने अभी बताया कि हमारे मोदी सरकार का बहुत ही बड़ा एक मेगा प्रोजेक्ट काम चल रहा है, जिस पर इसका जो ट्रेन इसमें गुजरने वाली है वंदे भारत एक्सप्रेस, जो मोदी सरकार का बहुत ही बड़ा मेगा प्रोजेक्ट है। और ये समुद्र आप लोग देख रहे हैं बहुत ही ह्यूज दोस्तों, बहुत ही बड़ा। तो इसी तरह से हम लोग को अगर अपने ट्रेवल जर्नी में कहीं जाते हैं तो ट्रेवल जर्नी को एक्सप्लोर करके बताना चाहिए, दिखाना चाहिए कि जो जगह पर हम लोग नहीं जाते हैं इस तरह से हम लोग देखने को नज़ारा मिलता है। आप इंडिया के किसी भी कोने में चल जाए आपको बहुत सारी ऐसी बेहतरीन नज़ारे देखने जो आपने पहले कभी नहीं देखे होंगे दोस्तों।
तो दोस्तों ये है सिहरा रोड स्टेशन। तो मैंने यहाँ का वीडियो शूट किया है, लेकिन मैं अभी आप लोगों को देखो, जो पीछे देखे समुद्र था बहुत ही बड़ा। मेरा बोगी है जो कि कोच नंबर S7। उस बोगी को मुझे फिर पार करने के लिए 102 मिनट का वीडियो का लेंथ लगा था दोस्तों। तो सोच रहे कि ट्रेन को गुजरने में वहाँ से कितनी मिनट लगी होगी। बहुत ही बड़ा समुद्र दोस्तों। और ये सिहरा रोड हम लोग पार कर रहे हैं। तो आप लोग वीडियो में ज़रूर बने रहिए लास्ट तक। तो फाइनली गाइस हम लोग जबलपुर रेलवे स्टेशन पहुंच चुके हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ का नज़ारा देख रहे हैं। और ये रेलवे स्टेशन चेन्नई से बहुत ही छोटा है दोस्तों। तो वीडियो में आप लोग जरूर बने रहे, लास्ट तक देखते हैं। बोतल रखा था? बोतल सब है मेरे पास, भरना नहीं, पानी का भरेगा भेज देंगे, मम्मी देखेगा तो कहाँ है। बहुत भीड़, ज़्यादा उतना नहीं। और दोस्तों हमारी एक फ्रेंड आई हुई थी हम लोग को यहाँ से लेने के लिए, जो कि हमें रूम तक ले जाएगी। तो मैंने सिर्फ स्टेशन तक का ही वीडियो ब्लॉग बनाया है दोस्तों रहेगा, क्योंकि उधर से बात मुझे पता नहीं कैसे जाना नहीं मालूम। तो आप लोग जरूर वीडियो रास्ते में रहेगा। ये यहाँ तक मेरा सफ़र था दोस्तों। तो ये सफ़र को मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ा के आप लोग को दिखाने वाला हूँ। उसके बाद वीडियो को मैं एंड कर दूँगा इस स्टेशन के बाहर। तो आप लोग जरूर वीडियो में बने रहिए। और यहाँ भी दोस्तों एलिवेटर लगा हुआ है उस साइड से। तो उधर बहुत ही ज़्यादा भीड़ है, तो हम लोग इसके बगल में से जाएंगे कि रुके हुए हैं। तो हम लोग यहाँ से उतरने वाले हैं फर्स्ट। तो गैस यही रहा जबलपुर रेलवे स्टेशन, जो कि आप लोग देख रहे हैं अभी। बहुत ही शानदार है देखने में दोस्तों, ये स्टेशन बहुत ही शानदार दिख रहा था। नहीं सर, कहाँ तो हम लोग बस अभी इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करने वाला हूँ। तो वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कमेंट से सब्सक्राइब जरूर करें। और मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ, आप लोग वहाँ से मुझे फॉलो कर सकते हैं। हाँ कहाँ से पीछे